company that has remained steadfast and kept to the right principles. A company headed toward the world with the right principles. A company that grows with its customers and shares generously. We are Atomy. Atomy, which has been growing ever since its establishment in 2009, achieved 1.9 trillion Korean won in global sales in 2020 and surpassed 15 million global members. Atomy's number one goal of going beyond customer satisfaction to customer success continues to be a top priority to this day. Providing good quality products at reasonable prices, Atomy's competitiveness lies in the nature of its distribution. The absolute quality and absolute price product philosophy that Atomy has practiced since its inception is included in all of its products, including health functional foods, beauty, living, food, fashion, and home appliances. Hemohim, which has been the top seller in its industry for six consecutive years, has passed 1 trillion Korean won in total sales. It has gotten international patents in six countries, and in 2020, it got green certification and a patent that protects its functional compounds, which helps in discovering new functionalities. Thus, Hemohim is forging a unique new path for health functional food products. Absolute Cell Active Skincare has become one of the best-selling cosmetics in the industry, with sales of 100 billion Korean won every year since its launch. The Fame, another luxury cosmetic product reborn with upgraded ingredients and technology, is also loved by consumers as it reflects Atomy's product philosophy. Starting with the U.S. branch in 2010, Atomy is a global company which opened 17 branches in Asia, South America, Oceania, Europe, etc., with 15 million members worldwide. In 2020, Atomy opened in China, Colombia, Hong Kong, and India. Plans are underway to open in Turkey, New Zealand, the United Kingdom, Brazil, France, etc. It is preparing to open 30 branches within 5 years. Atomy provides absolute quality and absolute price products to the world and is expanding its global sourcing, global sales, GSGS strategy through the Atomy Global Sales Network. Atomy's success system, which allows the company to directly run seminars and succeed regardless of individual ability, is the driving force behind Atomy's distinctive growth. The World Seminar is the next generation of distribution broadcasters, which presents Atomy's vision to members around the world, regardless of time and space. Entertainment and media, which converges business and culture. Product trials through augmented reality, extended reality, virtual tours, etc. Atomy presents a vision of a global success system that transcends time, riding the wave of the untapped era. In order to help partnering companies provide the best quality products, Atomy provides various support measures such as cash payment a week within delivery, interest-free operating funds, and a joint quality management system, and so on. These create a culture of accompanied growth in a virtuous cycle. Sharing is a mission that all companies must have. Atomy's executives, employees, partnering companies, and members all practice sharing together to improve the lives of everyone in society. Wherever sharing is needed around the world, global branches will be united and provide support for the happiness of all. A company that keeps to its principles and creates new distribution cultures.
a company expanding globally with the trust of people around the world. A company that dreams of customer success beyond customer satisfaction. A company that cherishes the spirit. We are Proud Atomy. हेलो हेलो, वेलकम एवरीवन. आप सब लोगों का स्वागत है. मेरी वॉइस आ रही है? एक सेकंड. ओके, ठीक है. मेरी वॉइस परफेक्ट है, मेरा वीडियो परफेक्ट है. कोई थंब रेज कर दीजिए तो मेरे को पता चल जाएगा. ओके ओके, थैंक यू सो मच अमित जी. सो हेलो, गुड इवनिंग, वेलकम ऑल एटोमियंस. आप सब लोगों का आज स्वागत है. और जितने भी लोग मेरे साथ YouTube पे जुड़े हुए हैं, आप सब लोगों का अगेन वेलकम आज के इस वंडरफुल एटोमी न्यू डिस्ट्रीब्यूटर ओरिएंटेशन प्रोग्राम, जिसे हम बोलते हैं कि नए लोगों को आज हम एक आप कैसे इस एटोमी के अंदर वर्क कर सकते हैं, ये चीजें सिखाते हैं आज के इस प्रोग्राम के अंदर, जो कि हम बोलते हैं न्यू डिस्ट्रीब्यूटर ओरिएंटेशन प्रोग्राम भी बोलते हैं. सो सबसे पहले मैं थोड़ा सा अपने बारे में बताता हूँ. दोस्तों, मेरा नाम विशाल है एंड मैं एटमी के अंदर एज ए सेल्स मास्टर और सेंटर लीडर वर्क कर रहा हूँ. मेरा सेंटर का नाम है ईस्ट दिल्ली गुरुकुल सेंटर, जो कि ईस्ट दिल्ली में पड़ता है, राइट. और एटमी के अंदर पिछले करीबन 14-15 मंथ से मैं एक्टिवली और पैशनेटली इस बिजनेस को बिल्ड कर रहा हूँ. एंड एज की बात करूँ तो 23 साल मेरी एज है और इस बिजनेस को एज ए करियर की तरह मैं काम कर रहा हूँ. और काफी अच्छा लग रहा है मुझे आप सब लोगों के बीच में आज आके प्रेजेंट करने में. सबसे पहले थैंक्स बोलना चाहूंगा मिस्टर रजी जाफरी सर, जिन्होंने मुझे मौका दिया है आज आप लोगों के बीच में एटमी की कैसे वर्किंग स्टाइल है इसको शेयर करने का, कैसे आप लोग इसमें काम कर सकते हैं इसको शेयर करने का मुझे मौका दिया. सो अगेन थैंक यू सो मच टू यू सर. और बहुत सारे लोग यूट्यूब में हमारे साथ जुड़ चुके हैं. अच्छा, इससे पहले कि मैं आज के सेशन को स्टार्ट करूं, मैं चाहता हूं कि आप लोग मुझे एक्टिवली पार्टिसिपेट करें हमारे जूम इस सेशन के अंदर. मैं जानना चाहता हूं कितने लोग मेरे साथ एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं. सो मेरे पास जो है आपके लिए एक सवाल है, आप मुझे यस और नो में जवाब दीजिए. जो भी लोग मेरे साथ यूट्यूब में जुड़े हैं वो भी आप यस और नो में जवाब दे सकते हैं, और जो जूम पे जुड़े हैं वो भी चैट ऑप्शन पे यस और नो करके जवाब दे सकते हैं. जैसा कि आज हमारा प्रोग्राम का नाम है न्यू डिस्ट्रीब्यूटर ओरिएंटेशन और नए लोग एटोमी में कैसे काम करें, ये हमारा टॉपिक आज का, राइट. ठीक है, इस दौरान आपके अगर कोई नया प्रोस्पेक्ट है तो उसको प्लीज इनवाइट कर लीजिए, क्योंकि हमारा जो आज का जो सेशन है वो पुराने लोग ले भी है, जिसमें पुराने लोग अगर अभी भी ये समझ नहीं पाए हैं कि एटोमी का सिस्टम किस तरह से वर्क करता है और आपको कैसे एटोमी के अंदर एक्चुअली कैसे काम करना है, ये अगर अभी भी आपको नहीं पता तो ये सेशन आपके लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है. एंड आपका अगर रिसेंटली कोई नया डिस्ट्रीब्यूटर ज्वाइन हुआ है, जो हाल फिलहाल में ज्वाइन हुआ है, या आपको लगता है कि आपकी टीम में ये पर्सन है काफी टाइम से है बट इसको अभी भी नहीं पता कि एटोमी में काम कैसे करना है, कंफ्यूजन है उसके माइंड में, सो उसको आज इस सेशन में आप इनवाइट कर लीजिए. आई होप उसको आज ये प्रोग्राम अटेंड करने के बाद ये डाउट नहीं रहेगा कि एटोमी मेरे को काम क्या करना है, राइट. सो मैं आज ये पूरा आपसे शेयर करूंगा. तो बेसिकली सभी के लिए ये, जो भी नए डिस्ट्रीब्यूटर हैं, जो भी हमारे नए पार्टनर्स इस बिजनेस में अभी जुड़े हैं उनके लिए भी है. और सबसे पहले मैं अगेन जितने भी हमारे एटमी के अंदर नए मेंबर्स जो जुड़े हैं, जो अभी हाल फिलहाल में जिन्होंने एटमी को स्टार्ट किया है, उन सब का अगेन पूरे फैमिली की तरफ से, एटोमी परिवार की तरफ से एटमी बिजनेस के अंदर हार्दिक स्वागत करता हूं. दोस्तों, आपने जाने अनजाने में किसी ने आपको बता दिया, वर्ल्ड की बेस्ट अपॉर्चुनिटी आज आपके सामने आपको रख दी है. अब आपको सीखना है इस बिजनेस को कैसे करना है, राइट. और आपके पास आज एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, चाहे वो कैसे भी आपके पास पहुंच गई हो, अब आपको इसको शिद्दत से सीखते हुए करना है, राइट. बिना सीखे कोई भी काम नहीं होता. सो मेरे पास आपके लिए एक सवाल है, मैं चाहता हूं कि उसका जवाब आप मेरे को दे, और मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप मुझे उसका जवाब देंगे तो, ठीक है. जवाब आप मुझे देंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा. यस और नो में जवाब देना है और कुछ नहीं लिखना, सिर्फ यस और नो. सवाल ये है कि एटमी के अंदर अभी जितने भी मेंबर्स मेरे साथ जुड़े हुए हैं जूम के अंदर और जो यूट्यूब में मुझे सुन रहे हैं, उसमें से कितने लोग जानते हैं कि एटमी का सिस्टम क्या है, एटमी का वर्किंग सिस्टम क्या है जिसको सभी लोग फॉलो करते हैं.
अगर आप में से मेंबर्स सभी जानते हैं ये सिस्टम क्या है तो यस लिखिए, अगर आप नहीं जानते ये सिस्टम क्या है तो आप नो लिखिए, यस और नो। अगर आप सिस्टम को जानते हैं, एटमी का सिस्टम क्या है, तो यस और नो। काफी सारे लोग यस लिख रहे हैं, ग्रेट। आपको पता है एटमी का सिस्टम क्या है, एटमी का अंदर वर्क कैसे किया जाता है, एटमी क्या सिस्टम हमें दी है। ओके, डॉक्टर आई रहमान जी कहते हैं नो, ओके नो। अश्विन श्रेष्ठ जी कहते हैं नो, ओके। रिजवी सर कहते हैं यस। दिलीप पटेल जी कहते हैं नो, ओके। YouTube से काफी अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, ओके ओके। हातिम जी कहते हैं नो, ओके। बर्देश जी कहते हैं नो, राजेश जी कह रहे हैं, राजेश कुमार जी कह रहे हैं नो, अमरदीप सिंह जी कह रहे हैं नो, ओके। काफी सारे लोग हैं जो आज मुझे लग रहा है जिनको एटोमी का सिस्टम अभी भी नहीं पता है। सो बहुत अच्छी बात है सर, काफी सारे लोग आज नए जुड़े हैं, इसका मतलब कि आज का सेशन जो है आप सबके लिए फ्रूटफुल होने वाला है। जो मैं सेशन आप लोगों को देने वाला हूँ आज, आपको प्रॉपर एटमी का सिस्टम पता लग पाएगा कि क्या है, ओके। अभी भी काफी सारे लोगों ने मेरे को यहाँ पे लिखा हुआ है, सिकंदर लाल जी कहते हैं नो, ओके। आप आज आपका डाउट जरूर क्लियर हो जाएगा कि एटमी के अंदर काम कैसे करते हैं, ओके। अभी भी ओके ओके, ग्रेट ग्रेट। बिंदु शर्मा जी ने कहा है कि नो, मुझे सिस्टम के बारे में अभी भी नहीं पता, ओके। बिंदु जी आप डेफिनेटली आज हमारे सेशन में एंड तक बने रहिएगा, और आपसे रिक्वेस्ट है जो भी नए मेंबर्स आज सेशन में जुड़े हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने साथ एक, आपके पास ना एक डायरी ऐसा एक कैरी कर लीजिए, एक डायरी और एक पेन, ठीक है। हालांकि मैं सेशन को प्रेजेंट कर रहा हूँ फिर भी अपने पास डायरी और पेन रखता हूँ, क्योंकि इससे पहले जो प्रोग्राम होता था मैं उसमें नोट कर रहा था, मैं सीख रहा था। तो जितने भी प्रोग्राम्स होते हैं वो कोई भी एंटरटेनमेंट पर्पज के लिए बिल्कुल भी नहीं होता है, या आप इसे कोई भी यूट्यूब वीडियो की तरह सुन के निकाल मत दीजिए प्लीज, क्योंकि मैं आज आपके सामने लाइव बैठा हुआ हूँ और लाइव मैं आज आपको एटमी का सिस्टम बताऊंगा, पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा आपसे, और वो जो भी चीज आपसे शेयर करूंगा वो हो सकता है आपको आज याद रहे, कल याद रहे, परसों तक याद रहे, बट आप 3-4 दिन बाद भूल जाएंगे कि आपने क्या सीखा था आज। और ये चीज सिस्टम जो आज मैं आपको बताऊंगा ये आपको खुद सीखना है और आगे किसी को सिखाना भी है, जो भी आपके टीम में नए मेंबर्स, क्योंकि ये बिजनेस आप अकेले तो नहीं करेंगे, डेफिनेटली सी बात है आप अकेले तो बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि ये बिजनेस जो है टीम का बिजनेस है और टीम में लोग हैं और लोगों को सिखाना पड़ेगा कि कैसे बिजनेस करना है। सो अगर आप खुद सीखे होंगे आपको पता रहेगा तभी आप लोगों को सिखा पाएंगे। तो लिखना, नोट्स बनाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है तभी आज आपका, क्योंकि मैं ये मानता हूं कि आपने आज, अगर मैं अगले 30 से 35 मिनट मैक्सिमम 40 मिनट के अंदर ये सेशन आपसे शेयर करूंगा, और इस 40 मिनट के अंदर मैं आपसे बहुत सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर शेयर करूंगा, अगर ये चीजें आपको अगर याद रहेंगी तभी आप आगे जाके लोगों को सिखा पाएंगे, क्योंकि ये बिजनेस सीखने का और सिखाने का बिजनेस है। अगर मैंने ये सीखा नहीं होता तो मैं आज आपको नहीं सिखा पा रहा होता, राइट। सो मैंने भी सीखा है, तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा अगर आप अपने पास डायरी और पेन रखेंगे तो बहुत ही बेस्ट रहेगा, आप इस सेशन का पूरा जो है वैल्यू ले पाएंगे। मैं आशा करता हूं अगर आपने जो है अभी तक नहीं निकाला होगा डायरी पेन तो आप निकाल लिए होंगे और आप सीखने के लिए स्टार्ट हो गए होंगे। सो मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ आज आप लोगों के बीच में इस सेशन को शेयर करते हुए, क्योंकि वन ऑफ द मोस्ट मेरा फेवरेट पार्ट है ये, जहाँ पे मैं लोगों को बताता हूँ एटमी कैसे करना है, क्योंकि हम नए लोगों के साथ काम कर रहे हैं हमेशा एक्साइटेड रहते हैं। सो आज मैं आपसे अपनी स्क्रीन शेयर करके मैं अपनी इस प्रेजेंटेशन को शो करता हूँ, ठीक है। अगर आपने अभी भी अपना डायरी पेन नहीं निकाला था तो निकाल लीजिए, क्योंकि मैं अब आपसे स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। ओके ग्रेट ग्रेट। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं,
एटॉमी का सिस्टम जिसे हम ये भी कहते हैं कि आप एटॉमी कैसे काम स्टार्ट करेंगे, इसको हम जिस नाम से बोलते हैं वो है एटॉमी का 864 सिस्टम। ठीक है, ठीक है। मैं आज की ट्रेनिंग को बहुत ही ज्यादा टिपिकल नहीं करने वाला, ज्यादा फजल नहीं करूंगा, आपको बहुत ही क्लियर और आसान भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा कि एटॉमी के अंदर आपको आपने प्रोडक्ट यूज किया और आपने ज्वाइनिंग करी, आपने पार्टिसिपेट किया बिजनेस के अंदर, अब आपको आज से लेके कैसे काम स्टार्ट करना है एंड तक, मतलब जब तक आप सक्सेसफुल भी हो जाएंगे ना, उसके बाद भी आपको कैसे क्योंकि ये जो पार्ट मैं आपसे शेयर कर रहा हूं ना, ये ऐसे पार्ट है, ये बेसिक है, ये फाउंडेशन है, ये कभी बदलते नहीं है और ये कभी बदलेंगे भी नहीं, क्योंकि ये सिस्टम है और सिस्टम कभी चेंज कभी नहीं होता और सिस्टम पे कोई सवाल नहीं है। राइट, राइट, ठीक है, ठीक है। और ये चीजें आज से पहले लगभग 14 महीने पहले जब मैंने एटॉमी बिजनेस को स्टार्ट किया था, तब से लेके आज तक मैं सिस्टम को फॉलो कर रहा हूं और मेरे साथ जितने भी मेंबर्स जुड़े हुए हैं, जो कि हमारे पार्टनर्स हैं, उस सभी लोग सिस्टम को फॉलो करते हैं और इस सिस्टम के अंदर जो आज सक्सेसफुल पर्सन है वो भी सिस्टम को फॉलो करते हैं, क्योंकि ये बेसिक है और ये कभी चेंज नहीं होते। इसको हमारा डेली बेस रूटीन आप समझ लीजिए कि हम लोग डेली बेस पे करते हैं। जैसे आप कभी ऑफिस में जाते हैं या आप अपने स्कूल में जाते हैं, तो आपका डेली जो पैटर्न रहता है काम करने का, उसको आप कभी भी छोड़ते नहीं है ना। वही चीज है आपका एटॉमी बिजनेस के अंदर भी, जो हमारा वर्किंग पैटर्न है ये कभी चेंज नहीं होता और हम डेली बेस पे सुबह से लेकर शाम तक इसी को फॉलो करते रहते हैं। यही हमारा दिनचर्या है, जिसे आप बोल सकते हो दिनचर्या हम लोग, ठीक है। सो आइए जानते हैं एटॉमी का सिस्टम क्या है और इस सिस्टम के अंदर आपको कैसे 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 करना है स्टार्टिंग से लेंगे एंड तक, और इस सिस्टम को हम बोलते हैं 8-6-6-4-4 सिस्टम ऑफ सक्सेस, मतलब ये सिस्टम आपको कामयाब बनाएगा। और मेरी कोई पावर नहीं है इसके अंदर, ना आपकी कोई पावर, इस बिजनेस के अंदर जो पावर जो आपको मिलती है ना वो सिस्टम के थ्रू है, और हम जानते हैं कैसे सिस्टम के थ्रू आपको पावर मिलती है। ओके सो 864 सिस्टम जो हमारा एटॉमी का सिस्टम है, जो कि आपको बहुत बड़ी सफलता एटॉमी के अंदर दिला सकता है, अगर आप इस सिस्टम को शिद्दत से ईमानदारी से अगर फॉलो करते हैं, स्किप नहीं करेंगे, ऐसा नहीं कि आप पहला स्टेप आ गया और उसके बाद सीधा 8वें स्टेप या 6वें स्टेप पे आप सीधा जंप मार रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता। आप सीढ़ी आपने देखी ना, सीढ़ी चौथी सीढ़ी पे छलांग मारेंगे, उसके बाद सीधा आठवीं सीढ़ी पे छलांग मारेंगे, ऐसा कभी नहीं होता, नहीं तो आप मुंह के बल बल करेंगे। राइट, राइट। तो ऐसा नहीं कीजिएगा, सिस्टम सबसे पहले हमारा बताता है कि आपको इस बिजनेस के अंदर जैसे आप आते हो, ठीक है, या तो कंज्यूमर होंगे, अच्छा अगर मेरी वॉइस आ रही है तो आप जो है मुझे यूट्यूब पे लिख सकते हैं। ओके, अभी वॉइस ठीक आ रही है, वॉइस सही आ रही है, चैट पे लिख दीजिए मेरे को। अच्छा, अभी इको हो रही है, कारण क्या हो सकता है, अभी इको हो रही है, अभी इको हो रही है, यस ओ यस ओ नो, अभी इको हो रही है, मेरी वॉइस सही है, सही है, ठीक है, ठीक है, चल जाएगा, चलिए ठीक है, थैंक यू सो मच, अभी जाऊंगा, कई बार टेक्निकल इश्यू होते हैं क्योंकि हम लोग सारा वर्क जो है ऑनलाइन कर रहे हैं, तो कई बार जो है टेक्नोलॉजी जो डिवाइस है वो कभी कभार आपके हिसाब से काम नहीं करते, सो अगेन माफी चाहूंगा। तो जैसे कि मैं आपसे शेयर कर रहा था,
आपने एटॉमिक बिजनेस के ओ ज्वाइन किया ये क्या ये पता बट आप या तो कंज्यूमर हो सकते हैं ठीक है या तो आप इसके अंदर एक बहुत बड़ा बिजनेस प्लेटफॉर्म देख क्या पाएंगे ठीक है। सो अगर अगर एटॉमिक अंदर बहुत बड़ा मैं देखूं अगर आप इसे बिजनेस की तरफ ले तो आपको जब सिस्टम के अंदर आए तो सबसे पहले एक ही बात कि आप इस बिजनेस में छोटे-मोटे अचीवमेंट्स के लिए बिना है 10,000-20,000-50,000 कमाने के लिए 1,00,000 रुपए कमाने के लिए बिल्कुल भी है ये बिजनेस और ये सिस्टम आपको उससे भी बड़ी बड़ी पावर दे सकता है उससे भी बड़ा पोटेंशियल रखता है ठीक है ठीक है। और जब इतना बड़ा पोटेंशियल रखता है तो चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स भी उसके साथ ही उसके जैसे ही आएंगे बड़े ही आएंगे राइट। सो आप सबसे पहला काम जब आप इस बिजनेस के अंदर आते हैं सिस्टम के अंदर पार्ट करते हैं तो आप एक अच्छा ड्रीम और उस ड्रीम के साथ डेट टाइम जब आप डाल दोगे ना तो वो बन जाता है आपका गोल ठीक है। गोल सेट करना है क्योंकि यहाँ पे आपका कोई भी बॉस नहीं है ना ही आपका कोई यहाँ पे ऐसा कोई पर्सन है जो आपको कभी भी यहाँ पे रोकने वाला है टोकने वाला है या आपसे आपका रिपोर्ट मांगने वाला है यहाँ पे आप खुद ही के ओनर हैं। तो जब ऐसा होता तो कई बार जो है रिलैक्स में काम करते हैं ठीक है सही है वॉइस सही है आपको ठीक है एक काम करता हूँ अभी वॉइस सही आ रही है एक बार चैट में लिख दीजिए मेरे को प्लीज अभी वॉइस सही आ रही है हेलो चैट पर लिख दीजिए वॉइस सही आ रही है कि नहीं आ रही क्या बात है अभी सही आ रही है यस और नो अभी वॉइस सही आ रही है यस और नो अभी वॉइस सही आ रही है यस और नो अभी भी नहीं आ रही अभी सही आ रही है अभी सही आ रही है ठीक है। संगीता मैम ने यस कह दिया ओके चलिए नेक्स्ट टाइम हम कोशिश करेंगे कि अपनी वॉइस को और बेटर किया जाए। सो अब मैं सीधा आपसे बात करूँगा कि गोल्स सेट करना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आपका कोई भी बॉस नहीं है या कोई भी आपका रोकने टोकने वाला नहीं है तो आप बिज़नेस में जब एंट्री करेंगे तो अगर आपको रिजल्ट्स चाहिए कि आपको इतने टाइम में कुछ अचीव करना है तो ये बिना आपके गोल्स जब आप सेट कर लें नेक्स्ट जो पार्ट आता है अब आपकी बारी है यहाँ पे प्रोडक्ट्स के बारे में लोगों से बातचीत करने की ठीक है। प्रोडक्ट्स आपने डेफिनेटली परचेज किया होगा क्योंकि बिना परचेज करे जो है आप प्रोडक्ट को यूज करे अपने बिजनेस के बारे में किसी को बता नहीं पाएंगे या प्रोडक्ट के बारे में बता नहीं पाएंगे। जब आप इस प्रोडक्ट को यूज करते हैं आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हैं तो इसको अपना समझ के स्टार्ट कीजिए और जब आप अपने प्रोडक्ट को खुद यूज करेंगे तभी दूसरों को इस प्रोडक्ट के बारे में बता पाएंगे। तो जब आप परचेज कर ले प्रोडक्ट को यूज कर ले नेक्स्ट जो पार्ट आता है वो है आपका इस प्रोडक्ट के बारे में ज्यादा से ज्यादा लोगों से शेयर कीजिए जो भी आपके सर्कल के अंदर है जो भी आपके कॉन्टैक्ट के अंदर है उनको इस प्रोडक्ट के बेनिफिट्स के बारे में इस प्रोडक्ट की फीचर्स और इस प्रोडक्ट के बारे में शेयर करना मत भूलिए क्योंकि अगर आपको ये प्रोडक्ट से फायदा हो रहा है तो भी
क्योंकि ये काम पहले से ही करते आ रहे हैं, कभी ना कभी आपने जब कोई भी चीज आपको अच्छी लगती है तो डेफिनेटली शेयर करते हो। सो आपके पास भी जब कोई प्रोडक्ट एटमी का प्रोडक्ट अच्छा प्रोडक्ट आपको अच्छा लगा यूज करने के उसके बारे में आप लोगों से शेयर कीजिए, तभी आपके लोगों को पता चलेगा कि वाकई में इस प्रोडक्ट से जो है बेनिफिट है। सो प्रोडक्ट के बारे में भी शेयर करना मत भूलिएगा, तभी आपका बिजनेस आपके सर्कल में एक्सपेंड हो पाएगा। तो ये नेक्स्ट हमारा जो सेकंड स्टेप है सक्सेस के अंदर एटमी के अंदर वो है हमारा टॉक अबाउट और नया क्या चल रहा है, नया सोचा इन सब के बारे में पूछिए। और लास्ट में आता है मैसेज एम, मैसेज एम वो आप लास्ट में शेयर कीजिए, ठीक है। फिफ्थ स्टेप आता है आपका एक्सप्लेन बिजनेस। देखिए ये जब भी आप फोन कॉल पे बात करते हैं ना, तो आप वहाँ पे कभी भी डिटेल में मत जाइए, ठीक है। आप उनको इनविटेशन दे सकते हैं आपके इस प्रेजेंटेशन के लिए बिजनेस के लिए, बिजनेस के बारे में बिजनेस बताइए, थोड़ा सा क्यूरियोसिटी वहाँ पे पैदा कीजिए इस बिजनेस के प्रति, तभी वो आपके साथ जो है डिटेल बताने की जरूरत कुछ आप बता दिया। आप फोन पे आपको क्यूरियोसिटी जगाइए, आप उसको जो है और इंटरेस्ट आए सेवन स्टेप आता है वो है आपका काउंसलिंग। जैसे आपने फॉलो अप किया, कोई भी
कोई भी व्यक्ति जो है पहले फॉलोअप में कभी आपने प्लान शेयर करने के बाद जो नेक्स्ट जो है फॉलोअप की बात आती है तो उसको करने के लिए टाइम पीरियड रहता है वो दो दिन का रहता है। दो दिन के बाद बेकार हो जाता है, बेकार हो जाता है, आप उसे भूल या वो पर्सन जो है आपके प्रेजेंटेशन को भूल चुका होगा या प्रोडक्ट्स को भूल चुका होगा। तो फॉलोअप का जो पार्ट आता है वो 48 आवर दो दिन के अंदर अंदर में आपको वापस से उसे कांटेक्ट करके उसे डिस्कस करना पड़ता है। ठीक है, काउंसलिंग जो हमारा जो हमारा पार्ट है उसके अंदर आता है कि आप उससे जानना है कि उसको कहां पे प्रॉब्लम है, आपको उसको कंसल्ट और आपको उसको जो है प्रॉपर एक रास्ता दिखाना है कि आप ऐसा करो ये चीज आपके लिए बेस्ट रहेगा। और या उसको कोई प्रॉब्लम फेस कर रही है, उसके माइंड में कोई डाउट है या कोई ऑब्जेक्शंस हैं, सब चीजों का जो है आप आंसर उसे दे के उसका रास्ता बिल्कुल क्लियर कर दो कि आपके लिए ये बेस्ट रास्ता है, आप ऐसे कर सकते हो। सोल्यूशन देना, कंसल्टेशन के सोल्यूशन देना, तभी वो बिजनेस के अंदर स्टार्ट तरीके से स्टार्ट कर पाएगा। अगर सोल्यूशंस नहीं होंगे, कंसल्टेशन नहीं होगी तो वो स्टार्ट नहीं कर पाएगा। कहीं माइंड में उसके जो है दिमाग में काफी सारे डाउट्स रह जाएंगे या उसके सवाल रह जाएंगे जो आपने क्लियर नहीं करेंगे। तो ये सेवंथ स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉलोअप करने के बाद, वापस कॉन्टैक्ट करने के बाद आप उसके साथ जो है एक बार कंसल्ट लास्ट आता है हमारा डुप्लीकेशन। ये बिजनेस जो है पूरा का पूरा डुप्लीकेशन का है। आप यहाँ पे आपको सिस्टम की पावर तब मिलती है जब चीजें जो है करते हैं टीम में डुप्लीकेट होना स्टार्ट होती है। और एक चीज देखिएगा, जो गलत चीज सही चीज होती है बहुत धीरे डुप्लीकेट, और जो गलत चीज होती है वो बहुत तेजी से डुप्लीकेट होती है, वो बिना बोले आप डुप्लीकेट हो जाएगी। आप ये सिस्टम को फॉलो नहीं कर रहे हैं, आप टीम में लोग बता रहे हैं कि आप ऐसी कीजिए आप खुद नहीं कर रहे हैं, तो देखिए टीम भी वैसा ही करना स्टार्ट कर देगी। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट है लास्ट में जो आठ स्टेप में जो लास्ट स्टेप है वो है डुप्लीकेशन का। आपने जो सेट गोल्स किया, प्रोडक्ट के बारे में लोगों से बातचीत करते हैं, लिस्ट भी बनाते हैं, फोन कॉल भी करते हैं, बिजनेस के बारे में भी एक्सप्लेन करते हैं, फॉलोअप भी लेते हैं, कंसल्टेशन भी करते हैं, और यही चीज जब आप करना स्टार्ट करें तो ऑटोमेटिकली टीम में भी ये डुप्लीकेट स्टार्ट हो जाएगा। और जिस दिन आपकी टीम में ये डुप्लीकेट होना स्टार्ट हो जाएगा तो आपका जो लाइफ सर्कल है, जो सर्कल यही काम करता है अटेंडर, और हम भी यही काम करते हैं, और जितने भी हमारे साथ नए मेंबर आ रहे हैं वो भी यही स्टेप्स फॉलो करेंगे, तो डेफिनेटली आगे जाके जो है उनको बड़ी सफलता मिलेगी बिजनेस के अंदर। ठीक है ओके नेक्स्ट अब हम चलते हैं हमारा एट कोर एक्शन, मतलब डेली बेस पे आपको क्या क्या करना चाहिए, आप इसे नोट कर सकते हैं। और आप ये जो एट स्टेप सक्सेस है इसको और सिक्स कोर एक्शन को आप सबसे बेस्ट हमारे पास जो है वो है लाइव सिनेरियो की बुक आती है। आप एटमी की वेबसाइट के अंदर जाकर वो लाइव सिनेरियो का बुक ले सकते हैं। वो बुक के अंदर मेरे पास अभी है नहीं, तो मैं आपको शो करता बाद में। आपने अपने प्रोडक्ट को यूज करना ज्यादा प्रेफर करता है बजाय दूसरे के। एग्जांपल के तौर पर मैं आपसे कहूं
मुकेश अंबानी इनका प्रोडक्ट क्या है, जियो राइट। आपको क्या लगता है, वो एयरटेल का सिम यूज करते होंगे? नहीं ना, नहीं क्या वो, क्या वो वोडाफोन का सिम यूज करते हैं? नहीं, किसका सिम, वो किसका सिम यूज करते हैं? डेफिनेट सी बात, डेफिनेट सी बात है, वो अपने ही कंपनी का, अपने ब्रांड का, जियो का सिम यूज करते हैं। वैसे ही जब आप एटमी के अंदर और एटमी के अंदर वो सभी बेसिक घर का आइटम अगर आपके पास अवेलेबल है तो वो प्रोडक्ट आप बाहर से यूज करेंगे और लोगों को प्रेफर करेंगे आप एटमी का यूज करो, तो ये सिस्टम बिल्कुल भी डुप्लीकेबल नहीं होगा। और ये सिस्टम अगर वो जैसे एक सिस्टम जो है बहुत धीरे डुप्लीकेबल होता है और गलत बहुत तेजी से डुप्लीकेट होता है। अगर आप दूसरे ब्रांड का यूज करते हैं जो कि एटमी के अंदर प्रोडक्ट अवेलेबल है, तो आप ऐसे ही करेंगे और आपका बिजनेस बिल्कुल जीरो हो जाएगा। तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें, ठीक है? जो चीज अगर आपको लगती है कि एटमी आपके घर पे यूज बनाता है, तो आप बनाता है, तो आप कोशिश कीजिए कि वो चीज आप एटमी से यूज करें, तभी ये चीज आपके टीम में भी डुप्लीकेट होगी। 100% यूज द प्रोडक्ट, एटलीस्ट आपके पास एटमी के अंदर जो भी सिस्टम के अंदर प्रोडक्ट, एक बार तो जरूर ट्राई कीजिए कि वो कैसा प्रोडक्ट, तभी आपको एक्सपीरियंस मिलेगा अंदर, ये एक्सपीरियंस आपको मिलेगा, तो वो चीज आप लोगों के साथ शेयर कर पाओगे। सेकंड जो है आपका जो एक्शन के अंदर आता है वो है अटेंड सेमिनार, अपना टीम के साथ, अपने नए टीम के गेस्ट के साथ, जो भी आप नए मेंबर्स को लेके आते हैं, उनके साथ के साथ और अपनी टीम के साथ आप जो है आप अपने इस प्रोग्राम को, कंपनी के सेमिनार को अटेंड कीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके अंदर सभी अपडेट्स के कंपनी क्या प्रोडक्ट लॉन्च कर रही है, हर एक चीज जब आपको अपडेट मिलता रहेगा और आपका टीम को मिलता रहेगा, तो ही आप टीम और आपकी ग्रोथ संभव है। अगर आप ऐसा नहीं करते तो कहीं ना कहीं आप सिस्टम से अभी बाहर हैं। अभी आप सिस्टम से बाहर हैं, तो आप सिस्टम से कभी बाहर रह के सक्सेस नहीं हो सकते। आपको कंपनी जितने भी ट्रेनिंग से प्रोग्राम्स होते हैं, यही सिस्टम रह के ही आप काम करके आप आगे बढ़ सकते हैं। सेकंड हमारा कोर एक्शंस के अंदर आता है, कंपनी जो भी ट्रेनिंग, जो भी प्रोग्राम कर रही है उसके अंदर एक्टिवली पार्टिसिपेट करना, और आपके साथ जो भी मेंबर्स अभी रिसेंटली ज्वाइन हुए उनको भी बताना इस प्रोग्राम्स के बारे में, उनके बारे में, ट्रेनिंग्स के बारे में बता के उनको इनवाइट करके अटेंड करना। थर्ड जो हमारा कोर एक्शन के अंदर आता है वो है हमारे कंपनी के जो भी अपडेट्स, जैसे अभी कोविड एसेंशियल का अपडेट चल रहा है, इसके बारे में आप लोगों को बताना स्टार्ट कीजिए। इसके बाद हमारे पास अभी कुछ ऐसे प्रमोशन ऑफर्स चल रहे हैं जिसके अंदर आपको एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिल रहे हैं, मतलब कि आप जो परचेज करते हैं उसमें आपका जो बिजनेस है वो आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है, तो क्यों ना आप उसका फायदा उठाएं। और आपकी टीम के मेंबर्स को जब ये पता चलेगा तो वो भी डेफिनेटली इसका फायदा उठाएंगे। सो आपके जितने भी अपडेट्स होते हैं उसको मैक्सिमम लोगों के साथ जो है कोशिश कीजिए अपडेट्स देने का, जो भी कंपनी के थ्रू मिलते हैं, और अपडेट्स फास्ट दीजिए, ऐसा नहीं कोई ऑप्शन नहीं समझ में आ रहा, ठीक है। तो जो भी अपडेट्स होते हैं, अगर कंपनी ने आज आपको अपडेट मिला है आपको, तो आज ही शेयर, अभी शेयर कीजिए। ऐसा नहीं कि ये अपडेट्स आपका कंपनी को एक हफ्ते पहले दिया था, आप उसे जो है 15-20 दिन बाद बता रहे हैं जब वो ऑफर ही खत्म हो चुका है। तो ऐसा कभी मत कीजिएगा, अपडेट जल्दी जल्दी हो सके टीम के साथ शेयर करें। इसके बाद आपका जो बिजनेस है, देखिए ये बिजनेस जो है आप जितने ज्यादा लोगों के साथ शेयर करेंगे आपका बिजनेस उतनी तेजी से आगे बढ़ने वाला है, ठीक है। एटलीस्ट दिन में एक बंदे से बात कीजिए इस बिजनेस के बारे में, उसको प्रेजेंट कीजिए एटमी क्या है और एटमी के प्रोडक्ट्स क्या है। एटलीस्ट एक व्यक्ति के साथ डेली ऐसा बात करने का हैबिट बनाएं, तभी जो है आपके बिजनेस में लोगों का जो एंट्री है ना वो लगातार होते रहेगा। आपकी किसी ना किसी पर्सन के साथ, चाहे वो फेसबुक में हो, चाहे वो व्हाट्सएप में हो, चाहे वो फोन कॉल पे हो, या आपके सर्कल के लोगों के साथ, किसी ना किसी एक पर्सन के साथ तो आपको ये इसके बारे में, एटमी के बारे में, बिजनेस के बारे में जो है आपको बात करनी है। इसके बाद बारी आती है आपके एटलीस्ट कोशिश ये कीजिए, क्योंकि बिजनेस ही कंज्यूमर का बिजनेस है, ज्यादा आपके पास ये पूरा का पूरा जो बिजनेस की जो अगर मैं कहूं नींव है ना वो है हमारे कंज्यूमर, और ठीक है, और आपका जो भी नेटवर्क है चलाने वाले 70% जो है कंज्यूमर होते हैं। अगर आपके टीम में कंज्यूमर ज्यादा है तो डेफिनेटली बात है आपका बिजनेस बहुत ज्यादा बढ़ेगा, ठीक है। तो कोशिश ये कीजिए कि आपके सर्कल के थ्रू या आपके स्ट्रेंजर्स के थ्रू या आपके टीम के कंज्यूमर के थ्रू इस तरह से किसी ना किसी दो कंज्यूमर को जो है डेली एड ऑन करने की कोशिश करते रहिए, या उनको ढूंढने की कोशिश करिए कि डेली दो कंज्यूमर तक तो मेरे को पहुंचना है, ठीक है, उनको प्रोडक्ट्स शेयर करने हैं।
लास्ट हमारा जो कोर एक्शन के अंदर आता है वो है हमारा बुक्स और हमारे डेली के वीडियोस। देखिए बुक्स और वीडियोस देखना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अल्टीमेटली ये आपका डाइट है। जिस प्रकार से आप अपनी बॉडी को डाइट देते हैं, आपके खाना आपके शरीर के लिए अनिवार्य है। बिना खाने के आप चल नहीं सकेंगे, आप बोल नहीं सकेंगे, आप काम नहीं कर सकेंगे। वैसे ही आपका माइंड कैसे काम करेगा डिपेंड करता है कि आप अपने माइंड को क्या डाइट देते हो। ठीक है, और इस बिजनेस के अंदर आगे आपको सफल होना है तो आपको अपने माइंड को हेल्दी डाइट को बराबर में जो है नॉलेज जो है वो बुक्स के माध्यम से और वीडियोस के माध्यम से आप देते रहना। और ये आपके डाइट की तरह डेली आप ऐसा नहीं कि आज आपने एक वीडियो देखा उसके बाद 10 दिन बाद 15 दिन बाद 1 महीने बाद आप वीडियो देख रहे हैं। सो आप अगर सोच के चले कि आप इस प्रकार से अपना खाना अगर आप ऐसे खाते हैं तो आप भूल जाएंगे कि आप जो है टिकने वाले आगे लंबा। ऐसे ही आपको बिजनेस में लंबा टिकना है तो आपको बुक्स और वीडियो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है और डेली बेस पे देखना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये थे हमारे 6 कोर एक्शन जिसे आप डेली बेस पे करोगे और इसको पूरा चेक करने का तरीका मैंने आपको बता दिया। हमारा लाइफ सिनेरियो बुक आता है, वो बुक के अंदर ये सभी का बहुत सारा वहां पे चेक लिस्ट दिया हुआ है। आप डेली जो करते हैं उसको चेक किया, अगर नहीं करते तो उसको क्रॉस कर दीजिए और आप पूरे महीने में चेक कर पाओगे कि मैंने कितना जो है अपने आप को इम्प्रूव किया और मैं कितना मैं आगे बढ़ पा रहा हूँ और कितना मैं नहीं बढ़ पा रहा हूँ। वहीं से आपको पता चल जाएगा कि मैं जो है मेरी सफलता मेरी विफलता का जो कारण क्या है वो आपको उसी बुक के अंदर दिख जाएगा क्योंकि आप जो एक्टिविटी आप कर रहे हो सारा वहाँ पे आप नोट डाउन करते रहोगे। ठीक है, लास्ट जो है हमारे बिजनेस के कुछ वैल्यूज हैं और कुछ नियम हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप नियम और सिद्धांतों को ब्रेक करेंगे तो आपका बिजनेस भी अल्टीमेटली नहीं टिक पाएगा क्योंकि ये प्रिंसिपल्स हैं। ठीक है, सिद्धांत है और वैल्यूज और कैरेक्टरिस्टिक्स जो है आपका जो चरित्र है ये स्ट्रॉन्ग होना बहुत जरूरी है। अगर ऐसा नहीं है तो जो है आपको एक बार तो सफलता मिल जाएगी बट कैरेक्टर जो है ना जो आपका चरित्र है यही आपकी सफलता को जो है बरकरार रखता है, मेंटेन रखता है। तो एक अच्छा कैरेक्टर के लिए आपके एक अच्छे चरित्र के लिए जो है आपको मैं वैल्यूज शेयर करूंगा जो कि किसी भी बिजनेस के अंदर आपको फॉलो करना चाहिए और एडमी के बिजनेस के अंदर तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और ये चीज जब आप ऊपर लागू करेंगे ना तो ये डेफिनेटली जो है डुप्लीकेट होना स्टार्ट होगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप इसको ऐसे ही मत दबा दीजिएगा और मैं बोल रहा हूं करके आप उसको ऐसे सुनिए मत। इसको एक्चुअल में आपको इंप्लीमेंट भी करना है। जब बारी आएगी ना कि फील्ड में जब आप कर रहे होंगे तो आप इसको ध्यान में रखिएगा कि मैं मतलब सीनियर जो है बोल रहे थे इन सब चीजों के बारे में। अगर आप जाते भूल जाते हैं फील्ड में जाके और आप यही गलतियां कर रहे हैं वहाँ पे तो आप अपने ही नेटवर्क के अंदर जो है नेगेटिविटी या कहीं ना कहीं अपने ही गड़बड़ी स्टार्ट हो जाएगी जब आप इन सब चीजों को फॉलो नहीं करेंगे। सबसे पहला क्या, नेवर टॉक नेगेटिव अबाउट योर अपलाइन कंपनी डाउनलाइन फ्रंट एनीवन कभी भी किसी भी हाल में चाहे परिस्थिति कैसी भी हो आपको नकारात्मक बातें कभी भी अपलाइन अपलाइन के साथ या कभी भी कंपनी के बारे में या आप कभी भी किसी आपके टीम के मेंबर किसी और के टीम के मेंबर के साथ भी आपको नेगेटिव बातें चाहे वो कैसी भी हो चाहे वो कंप्लेंट हो किसी भी प्रकार की ऐसी बातें नेगेटिव बातें जो है आपको कभी भी नहीं करनी चाहिए। ठीक है इससे क्या होता है, नेगेटिव वातावरण जो है एक नेगेटिव वाइब्स फैलती है जिसके कारण जो है आपके साथ साथ आपके लोगों को वायरस की तरह आप बोल दीजिए कि वायरस जो है ये फैलता है और लोगों को धीरे धीरे डाउन कर देता है और वो नेगेटिव हो जाते हैं और धीरे धीरे वो आउट हो जाते हैं। तो नेगेटिव आदमी कभी भी सफल नहीं हो सकता। अगर आपको होना है या सक्सेस होना है तो आपको पॉजिटिव माइंडसेट को डेवलप करना पड़ेगा और पॉजिटिव माइंड के साथ ही एक आदमी जो है आशावादी हो पाता है। जब आदमी आशावादी होता है तो वो ही आगे प्लानिंग करके आगे बढ़ पाता है। ठीक है, नेगेटिव बातें कभी ना करें और ध्यान रखिए अगर आप ये चीजें अपनी टीम में तो फॉलो करते हैं अपने अपलाइन के साथ तो फॉलो करते हैं बट जब बात आती है दूसरे की टीम के बारे में वहाँ पे आप उसे फॉलो नहीं करते कि ये तो मेरी टीम का है इसके साथ तो मैं कुछ भी बात कर सकता हूँ या कुछ भी शेयर कर सकता हूँ तो ये गलती मत कीजिएगा। कोई ना कोई व्यक्ति आपके टीम के मेंबर्स के साथ कैसे कनेक्ट रहेगा और ये चीज जब वहाँ पे भी होगी ना तो कहीं ना कहीं एक गलत प्रथा जो है फैलती है। ठीक है, तो कभी भी किसी के साथ भी चाहे वो आपका हो इनका हो ना उसके साथ नेगेटिव बातें बिल्कुल भी ना
ना करे। सेकंड जो है हमारे वैल्यूज के वैल्यूज हमें ये कहते हैं कि आपको कभी भी किसी के भी ईगो के साथ, लोगों के ईगो के साथ और उनके पैसों के साथ कभी नहीं खेलना चाहिए, क्योंकि ये बिजनेस के अंदर जब आप किसी का पैसा इन्वॉल्व कर देते हैं या पैसे के साथ ट्रांजेक्शन में आ जाते हैं ना, तो कहीं ना कहीं मतभेद या वाद विवाद में बात आ जाती है। ठीक है, तो फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन के साथ कभी इन्वॉल्व ना हुए, ये बेहतर रहेगा और आपके लिए टीम के लिए बेहतर रहेगा। ठीक है, ठीक है, कभी भी पैसों की ट्रांजेक्शन बिना करें और ईगो कभी भी किसी का ईगो जो है आप उसको ईगो को डैमेज बिल्कुल भी तोड़े ना किसी का। ठीक है, हर किसी के अंदर अपनी होती है, उसके साथ कभी ना खेले, रिस्पेक्ट करें हर एक पर्सन को और हर किसी को रिस्पेक्ट के साथ बात कीजिए, है ना। आपसे बड़े हैं तब भी रिस्पेक्ट दीजिए, आपसे छोटे हैं तब भी रिस्पेक्ट दीजिए, आपकी उम्र के हैं तब भी रिस्पेक्ट दीजिए। ठीक है, रिस्पेक्ट मिलता है तो रिस्पेक्ट, जब आप किसी को रिस्पेक्ट देते हो तभी रिस्पेक्ट, आप रिस्पेक्ट नहीं दोगे ईगो के साथ जो है आप लोग खेलोगे तो वो डेफिनेटली बात है वो बिजनेस कभी भी आपके साथ नहीं करेगा। ठीक है, क्योंकि लोग बिजनेस साथी के साथ करते हैं जिनको वो पसंद करते हैं। सो लोग आपको पसंद करें इसके लिए जो है आपको जो है लोगों को रिस्पेक्ट करना सीखना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है। थर्ड हमारा जो बिजनेस का वैल्यू जो हमें ये सिखाता है रेगुलर कम्युनिकेशन विद लाइंस एंड डाउनलाइंस। देखिए बिजनेस के अंदर जिसके अंदर जितना कम्युनिकेशन रहता है ना वो बिजनेस उतना तेजी से चलता है। अगर आपका कम्युनिकेशन आपकी सीनियर के साथ या आपकी टीम के मेंबर्स के साथ रेगुलर बेस पे नहीं है तो कहीं ना कहीं जो है आप सिस्टम से धीरे-धीरे आउट होते जा रहे हैं। ठीक है, आप टीम के सीनियर से ही बात नहीं करते, वहां से आपको जो है कैसे अपडेट्स या उनके से कैसे आपको जो है अपडेट्स की जानकारी या कोई एजुकेशन उनके थ्रू कोई सपोर्ट या उनके थ्रू कोई मोटिवेशन चीजें जो आप और ज्यादा सिस्टम के अंदर काम करने के लिए प्रेरित करती हैं वो उनके थ्रू नहीं मिल पाएगा। ठीक है, या आप अपनी टीम के मेंबर्स को, कई बार होता है टीम के मेंबर्स के अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं या बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं, तो अगर आप उनके साथ बातचीत नहीं करें तो कभी भी उनके प्रॉब्लम के बारे में आपको नहीं पता चल पाएगा। ठीक है, इसलिए रेगुलर जो है आपके टीम के मेंबर्स और उनके हमारे जो सीनियर है उनके साथ रेगुलर कम्युनिकेशन में रहना पड़ता है ताकि कभी भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप सोल्यूशन के ऊपर बात कर सकते हो वहाँ पे और उनको सोल्यूशन लेके आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर सकते हो। तो ये इम्पोर्टेंट है कि कभी भी आप कम्युनिकेशन में गैप नहीं आना चाहिए। लास्ट हमारा जो बिजनेस का वैल्यूज जो हमें सिखाता है कि हमको कोई भी नया काम करने से पहले अपनी एक बार तो सीनियर से या कंपनी से डिस्कस कर लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि आपके जो भी सीनियर्स हैं जो इस बिजनेस के अंदर लगता है एक साल से हो सकता है, 5 साल से हो सकता है, 15-20 साल से हो, उस पर्सन ऑलरेडी 15 साल का 20 साल का 5 साल का 1 साल का 2 साल का अनुभव है और बस अनुभव के दौरान बहुत सारे प्रॉब्लम चैलेंजेस देखे हैं, गलतियां भी करी हैं और गलतियों से सीख भी ली है। तो जब आप नया कोई स्टार्ट करते हो तो डेफिनेटली बात है चैलेंजेस और प्रॉब्लम तो वहाँ पे आएंगे, तो वो प्रॉब्लम और चैलेंजेस में आपको क्या डिफिकल्टीज आने वाली है वो सीनियर आपका पहले से जानता है। अगर आप उनसे एक बार कंसल्ट कर लेंगे तो आपको डायरेक्टली बता देंगे कि आपको यहाँ पे ये दिक्कत आ सकती है, आपको यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप उस प्रॉब्लम को फेस ही नहीं करोगे क्योंकि आप पहले डिस्कस कर लिए। कई बार ऐसा लोग डिस्कस कर लेते हैं या उनके माइंड पहली बार ज्वाइन करते हैं बहुत सारे लोग ऐसे क्रिएटिविटी होते हैं कि मैं जी ऐसा करके जो है बिजनेस को करूंगा, ऐसा करके मैं यहाँ पे एडवर्टीजमेंट छाप दूंगा या मैं पैम्पलेट बटवा दूंगा या मैं फेसबुक में एड रन कर दूंगा या ऐसी कैंपेनिंग कर दूंगा। एक बार तो आप अपने सीनियर अपलाइन के साथ या आपके एजुकेशन सेंटर लीडर्स के साथ या कंपनी के कस्टमर केयर से एक बार कंसल्ट कर लीजिए, उसके बाद आप उसके ऊपर जो है फर्दर स्टेप लीजिए, तभी जो है आप उसके अंदर आने वाली प्रॉब्लम से बच पाएंगे। तो ये बेसिक 4 वैल्यूज थे जो कि मैंने आपको कोशिश किया समझाने की। अगर आप इसको फॉलो करते हो, जितने पीछे के मैंने आपको 8 स्टेप्स बताया, 6 बिजनेस के आपके डेली कोर एक्शंस बताए, आपको डेली क्या-क्या एक्शन करने हैं, और लास्ट में हमारा बिजनेस का वैल्यू जो हमारे प्रिंसिपल हैं जो सिद्धांतों के ऊपर हमको अपने बिजनेस को खड़ा करना है, सिद्धांत को फॉलो करते हुए आपको ये बिजनेस स्टार्टिंग से लेकर एंड तक आपको करना है, और ये कभी भी बदलेगा नहीं। ठीक है या इस पे कभी भी चेंज नहीं होगा कि आप इसे चेंज कर देंगे या आप अपना सिस्टम चला देंगे, क्योंकि देखिए सिस्टम जो एक बार जो बनता है ना और वो सिस्टम लोग फॉलो करते हुए अगर बिजनेस के अंदर सक्सेसफुल हो रहे हैं तो यही एक रास्ता है जहाँ से लोग सक्सेसफुल हो रहे हैं, तो क्यों ना आप भी इसको फॉलो करके सक्सेसफुल हो जाए, है ना। क्योंकि सफल लोगों ने इस सिस्टम को बना दिया है और इसको करके जो है वो लोग सक्सेसफुल हो चुके हैं, तो अगर आपको भी आगे तक पहुँचना है तो आपको भी सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा। मैं कई बार एग्जांपल भी देता हूँ कि
जैसे कि आपका गाड़ी है या आपका कोई भी व्हील है, टायर आप देखो, व्हील का एक सिस्टम बना दिया गया कि इसका जो शेप है, जो इसका आकार है, ये गोल ही रहता है। कई बार लोग सवाल करते हैं कि आप ये सवाल भी कर सकते हैं कि ये गोल ही क्यों रहता है, है ना, है ना, इसको चौकोर क्यों नहीं बना देते, या इसको त्रिभुज में क्यों नहीं बना देते, ट्राइगल में, या आप इसको स्क्वायर फॉर्म में क्यों नहीं बना देते, आप इसको ट्राई करके देखिए एक बार, आप स्क्वायर फॉर्म में बनाइए, आप अपनी गाड़ी का जो टायर है उसको स्क्वायर फॉर्म में बनाइए, आप उसको ट्राइंगल फॉर्म में बनाइए और चला के देखिए कितना चलेगा, आपको पता चल जाएगा। ठीक है, तो बना दिया गया ऑलरेडी कि ये अगर टायर का फॉर्म है, शेप है, वो सर्कल ही है, तो आपको सर्कल ही फॉलो करना है, आप उसको अपने हिसाब से, आप अपनी मर्जी से उसको कभी नहीं चलाते, आप अपनी मर्जी तो पूरी कर लेंगे बट आपको बहुत सारी दिक्कतें जरूर उसमें आएंगी, है ना, है ना। सो सिस्टम जो बना दिया गया है वो वही रहेगा और आगे भी उसे वैसे ही फॉलो किया जाएगा। ठीक है, उसको आप अपनी मर्जी से कभी चेंज नहीं कर सकते। तो मैं अब यहां से अपने प्रेजेंटेशन को खत्म करूंगा। थैंक यू सो मच, और आई होप आज इस प्रेजेंटेशन के माध्यम से हमारे जितने भी नए डिस्कस हैं उनको इस सिस्टम के अंदर कैसे वर्क करना है इसके बारे में पता चला होगा, और थोड़ी सी वॉइस की प्रॉब्लम थी उसके लिए मैं माफी चाहूंगा, और हम लोग कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम से इस वॉइस के प्रॉब्लम को और बेहतर करें, और ठीक है, नेक्स्ट टाइम से हम लोग कोशिश करेंगे कि इस वॉइस के प्रॉब्लम को और बेहतर किया जाए, मतलब इस वॉइस को ठीक किया जाए। ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस, आप सभी लोग हमारे साथ जुड़े रहे इतने समय तक और प्रॉब्लम्स को फेस किया आप लोगों ने। ठीक है, मुझे पता नहीं चल रहा है कि मेरी वॉइस कैसी आ रही है, यहाँ से बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है ना। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर। मैं यहाँ पे सभी हमारे यूट्यूब के लोगों को थैंक यू बोलना चाहूंगा, अगर किसी का कोई फीडबैक है तो मुझे जरूर शेयर कीजिए जूम के अंदर भी, मैं आपको अनम्यूट का ऑप्शन दे रहा हूँ। मुझे कोई अगर अपना फीडबैक देना चाहता तो प्लीज अपना फीडबैक जरूर दीजिए, अनम्यूट का ऑप्शन मैं आपको दे रहा हूँ। फीडबैक दे सकते हैं एक बार कि क्या रहा था आज सेशन में, थोड़ी सी प्रॉब्लम रही होगी, मुझे नहीं पता। विशाल जी मीटिंग बहुत अल्टीमेट थी, विशाल जी मीटिंग बहुत अच्छी थी। एक्चुअली क्या है ना, जैसे ही आपने अभी लैपटॉप क्लोज किया आपकी आवाज क्लियर आने लगी। बेसिकली क्या होता, दो डिवाइस स्टार्ट थे ना, इस वजह से आपका साउंड इको हो रहा था। अच्छा, अभी जैसे ही आपने लैपटॉप ऑफ किया ना, आपका वॉइस एकदम क्लियर हो गया। मैं वही दो डिवाइस से होने के कारण वो इको हो रहा था। ओके, बट अभी एकदम क्लियर आ रही है आपकी आवाज। अभी क्लियर आ रही है आप क्लियर आ रही है, आपने जैसे लैपटॉप क्लोज किया है तो। अच्छा, समझ गया मैं। बहुत अल्टीमेट सेशन था, अगर साउंड इको नहीं होता तो बहुत क्लियरिटी आती।